Hello everyone. In this video, we are solving the GATE Computer Science 2019 question paper. Actually, this time the GATE organization committee, the GATE was organized through IIT Madras. And when they released the response sheet, they itself released the solutions of all the questions that were present. So they have already given us a solution for all the questions, and we do not actually need to create solution videos for this. But some of the students requested us to create the solution videos. That is why I'm solving this question paper. I'm solving this given question paper for all the students who requested us. And I'll try to provide much thorough solution as comparatively. So I'll try to provide you the proper solutions of each and every question. But still, if you have any suggestions or if you have any doubts regarding the question that I have solved, you can always comment on this video. And we will appreciate your comment as well as your suggestions. So we'll start with this question paper solution. So before starting, I want to introduce you to our courses. So we have two kinds of courses, that is, one is already pre-recorded videos and second is the live classroom sessions. So here we have the course which is GATE Plus course, which is a live online course where you can study live from the educators that are present in our organization. So if you want to enroll for the GATE Plus course or if you want to enroll for the UGC NET Plus course, both these courses are available, then you can always call us on the contact numbers that is given in this slide or given in this video. So now let us start with the first question, that is a question number one, and this question number one is from the English subject. Now the questions that are from mathematical discipline, I can give a proper solution of those questions. Some of the questions that are from English subject, then I'll try to give solutions from my end, but if I fail to do so in a proper manner for English questions, you can always, I apologize for that. So I'll try to provide the proper solutions of all the questions that is present. So initially we are trying to solve the aptitude questions here. So the first question here is, the search engine's business model dash around the fulcrums of trust. So here we have a word that is fulcrum. So to solve this question, you should know what is the meaning of fulcrum. Fulcrum means Aadhaar in Hindi. So it is Aadhaar, or you can say base. So they wanted to say the search engine business model, yani ki jo aapke search engines hain, jaise ki aapka Google ek search engine hai, unka jo business model hai wo kiske aadhar par hota hai, wo vishwas yani ki trust ke aadhar par build hota hai. So iske andar jo hamare paas options hai, the first option is sync, the second option is burst, the third is place, and the fourth is revolves. So sinks yani ki jaise doobna, burst yani ki phatna, place यानी कि खेलना, और revolves यानी कि घूमना यानी चक्कर खाना. चक्कर मतलब revolves किसके चारों तरफ घूमना. तो इसका जो करेक्ट आंसर है, दैट इज ऑप्शन नंबर डी, दैट इज revolves. यानी कि जो आपका सर्च इंजन का बिजनेस है वो ट्रस्ट यानी कि जो आपका विश्वास है, विश्वास के आधार के आसपास घूमता है. सो द करेक्ट आंसर टू दिस क्वेश्चन इज ऑप्शन नंबर डी. सो एज दिस क्वेश्चन वॉज फ्रॉम English, so I might not be able to give you a proper solution, but I'll try my best to give you the proper solution with this. Okay, now let us look at the next question here, and this next question is from an aptitude section, which is a mathematical aptitude, a very easy question. They are saying 10 friends planned to share equally the cost of buying a gift for their teacher, yani ki 10 dost hain jinhone apne teacher ke liye kuch gift khareedna hai. When two of them decide not to contribute, each of the friends had to pay 150 more. Yani ki aapke paas 10 friends the, 10 friends ne decide kiya ki wo apne teacher ke liye ek gift khareedna chahte hain. Ab isme se 10 mein se do friends aise nikle, jaise ki sabhi ke groups mein aisa hota hai, jo gifts ke liye pay nahi karna chahte, yani ki unhone decide kiya ki hum gift ke liye contribute nahi karenge. To yani ki ab sirf 8 aise friend hain jo ki is gift ke liye contribute karenge. Ab unhone bola कि अगर 10 में से फ्रेंड्स 8 ही बचे, तो जितने भी गिफ्ट पर हेड की कॉस्ट थी, यानी कि हर एक फ्रेंड को अगर फॉर एग्जांपल एक्स अमाउंट को कॉस्ट पे करने वाला था, उनका एक कंट्रीब्यूशन एक्स अमाउंट का था, तो अगर 10 में से सिर्फ 8 ही बचे तो हर एक फ्रेंड को 150 रुपीस एक्स्ट्रा पे करने पड़ेंगे. नाउ दे वांट टू आस्क द कॉस्ट ऑफ द गिफ्ट वॉज, तो गिफ्ट की कॉस्ट क्या रहेगी. ठीक है, सो लेट अस अज्यूम ओरिजिनली पर फ्रेंड एवरी फ्रेंड हैज टू पे X rupees to buy the gift. ठीक है, तो यानी कि अगर आपके पास 10 friends हैं, तो 10 friends जो total है वो
10 मल्टीप्लाइड बाय x अमाउंट को पे करेंगे टू बाय द गिफ्ट। लेकिन अब उन्होंने बोला कि 10 में से सिर्फ 8 फ्रेंड्स ही बाय करना चाहते हैं, तो उस केस में हर एक फ्रेंड को 150 रुपये यानी कि 150 रुपीज़ एक्स्ट्रा पे करने पड़ेंगे। तो नाउ अगेन जो टोटल अमाउंट है दैट शुड बी सेम, यानी कि यहाँ पर ये जो अमाउंट आया और ये जो अमाउंट है दोनों सेम होना चाहिए बिकॉज गिफ्ट की कॉस्ट तो कम नहीं हो रही। तो हम कह सकते हैं 10x शुड बी इक्वल टू x प्लस 50 एंड दिस शुड बी मल्टीप्लाइड बाय 8 बिकॉज ये पर स्टूडेंट की कॉस्ट है जो कि यहाँ पर टोटल 8 स्टूडेंट्स हैं। तो इससे हमें पता चल जाएगा कि पर फ्रेंड का शेयर कितना होगा ओरिजिनली। सो इसको आप सॉल्व करेंगे, सो इट इज 10x इज इक्वल टू 8x प्लस 150 मल्टीप्लाइड बाई 8 विच इज इक्वल टू 120। तो अगर आप इसको सॉल्व करेंगे सो दिस इज 2x इज इक्वल टू 120 और यू कैन से दिस इज 1200, सो दिस इज 8 इंटू 150 इज 1200, सो 2x इज इक्वल टू 1200, सो विच इज इक्वल टू x इज इक्वल टू 600। यानी कि ओरिजिनली जब आपके पास टोटल 10 फ्रेंड्स थे उस समय पर फ्रेंड को 600 रुपये पे करने थे। नाउ दे आर आस्किंग द कॉस्ट ऑफ गिफ्ट इन रुपीज़ वॉज, यानी गिफ्ट की कॉस्ट कितनी थी। तो 10 फ्रेंड्स ने 600 रुपये पे करने थे, सो विच इज इक्वल टू 6000। सो करेक्ट आंसर टू दिस क्वेश्चन इज ऑप्शन नंबर बी, यानी कि 6000 इज द अमाउंट दैट द फ्रेंड्स आर गोइंग टू पे। ओके, नाउ लेट अस लुक एट द नेक्स्ट क्वेश्चन हियर। सो दिस नेक्स्ट क्वेश्चन इज अगेन फ्रॉम द मैथमेटिकल डिसिप्लिन। दे आर आस्किंग टू कार्स स्टार्ट एट द सेम टाइम फ्रॉम द सेम लोकेशन एंड गो इन द सेम डिस्टेंस। यानी कि आपके पास एक कार है, दिस इज योर फर्स्ट कार, एज्यूमिंग दिस इज योर कार ए, and then you have the second car, assuming this is your car B, and both these cars started from the same position and they are moving in the same direction. Now, the speed of the first car is 50 kilometers per hour, यानी कि इसकी जो speed है वो है 50 kilometer per hour, यानी कि प्रति घंटा ये car 50 kilometer चलेगी, and the speed of second car is 60 kilometers per hour, so it is, यानी कि ये जो second car है per आवर यानी कि प्रति घंटा ये जो सेकंड कार है वो 60 किलोमीटर चलेगी। तो इसका मतलब है जब आपका एक घंटा पूरा हो जाएगा आफ्टर वन आवर, आपकी जो पहली कार है वो टोटल 50 किलोमीटर कवर करेगी, लेकिन जो दूसरी कार है एक घंटे के बाद आफ्टर वन आवर जो सेकंड कार है वो आपका 60 किलोमीटर को कवर करेगी। यानी कि जो सेकंड कार है वो एक घंटे में 10 किलोमीटर ज़्यादा कवर कर रही है बिकॉज सेकंड कार की स्पीड ज़्यादा है। नाउ द नंबर ऑफ आवर्स इट टेक्स द डिस्टेंस बिटवीन टू कार्स टू बी 20 किलोमीटर्स, यानी कि कितने घंटे लगेंगे जब इन दोनों के जो डिस्टेंस है वो 20 किलोमीटर्स हो जाए। तो यानी कि जो दूसरी कार है वो एक घंटे में 10 किलोमीटर ज़्यादा कवर कर रही है, तो उसको दो घंटे लगेंगे ताकि इन दोनों का जो डिस्टेंस है वो 20 किलोमीटर्स हो जाए, यानी कि 20 किलोमीटर्स सेकेंड कार ज़्यादा कवर कर लेगी इन 2 आवर्स। सो करेक्ट आंसर इज ऑप्शन नंबर सी विच इज 2। नाउ लेट अस मूव ऑन टू द नेक्स्ट क्वेश्चन हियर। So as you can see here, the second question is also, it's actually this is from English or can say verbal aptitude, very easy question they are asking. The expenditure on a project dash as follows, the equipment at rupees 20 lakhs, salaries 12 lakhs and contingency is 3 lakhs. यानी कि आपको एक project करना है, उस project के अंदर जो total खर्च होना है, उस total खर्च में से 20 lakhs you are going to pay for equipments, 12 lakhs you are going to pay for salaries, and 3 lakhs you are going to pay for contingency. तो total जो खर्चा पूरे project में होना है that is equal to 35 lakhs. Now they are asking the expenditure on the project dash as follows. So correct answer here should be breaks down as follows. Okay, so which is B. So breakdown is different and here we use breaks down. So breaks नहीं होगा, break भी नहीं होगा, उसका correct answer will be B, which that is breaks down. Now let us look at the next question here. So we have question number 5 and this question number 5 is actually again from English discipline. They are asking a court is to judge as dash is to a teacher. Yani ki ek court ke andar hamare paas judge hota hai, dash ke andar teacher hota hai. Kiske andar teacher hota hai hamare paas? School ke andar teacher hota hai. So a school is to a teacher. So यहाँ पर punishment नहीं रहेगा because जो court के अंदर judge होता है तो उसी तरह school के अंदर teacher होता है, punishment भी नहीं होगा, student भी नहीं होगा, syllabus भी नहीं होगा. Correct answer will be D, that is a student. ठीक है, so now let us look at the next question here, question number 6, and this question number 6 is again from the English or you can say verbal aptitude. They are saying a recent high court judgment has sought a dispel the idea of begging as a disease which leads to its stigmatization and criminalization
and to regard it as a symptom. So first of all, you should understand the meaning of some of these terminologies. The first terminology is dispel. So dispel ka matlab hota hai Hindi ke andar dur ho jana. Dur ho jana. उसी तरीके से यहाँ पर हमारे पास है stigmatization. तो stigmatization का जो meaning है हिंदी में, that is दोषारोपण. दोषारोपण यानी कि किसी के ऊपर दोष देना, यानी कि दोष धरना जो हम हिंदी में बोलते हैं. और जो criminalization, इसका जो हिंदी meaning है उसका मतलब है अपराधीकरण. अपराधीकरण. ओके. फिर द नेक्स्ट सेंटेंस इज द अंडरलाइंग डिजीज इज द फेलियर ऑफ स्टेट टू प्रोटेक्ट सिटीजन्स हु फॉल थ्रू सोशल सिक्योरिटी नेट. अब इस पूरे सेंटेंस का मीनिंग आपको पता होना चाहिए. तो पहले सेंटेंस में क्या बोलता है, जो हाईकोर्ट का रिसेंट जजमेंट आया है, उन्होंने उस जजमेंट में ये बोला है कि आप जो बैगिंग है वो डिजीज नहीं है, ठीक है. एंड बैगिंग विच लीड्स टू दोषारोपण एंड क्रिमिनलाइजेशन, और कैसे अपराधीकरण, और ये इसके सिम्टम्स है. और सेकंड जो हमारे पास है रिगार्ड एज सिम्टम, मतलब जो आपका दोषारोपण अपराधीकरण है वो इसके सिम्टम्स हैं. ओके, आई थिंक सो यही मीनिंग होना चाहिए. बट अगेन लेट अस सी, आई एम नॉट वेरी गुड इन इंग्लिश, ठीक है. तो नेक्स्ट सेंटेंस है द अंडरलाइंग डिजीज इज द फेलियर ऑफ द स्टेट टू प्रोटेक्ट सिटीजन्स हु फॉल थ्रू द सोशल सिक्योरिटी नेट. यानी कि जो स्टेट है, स्टेट यानी गवर्नमेंट, स्टेट का मतलब होता है हमारे पास गवर्नमेंट. तो इसका जो डिजीज का जो कारण है वो ये है कि जो गवर्नमेंट है वो सिटीजन्स को सोशल सिक्योरिटी नेट के अंदर सुविधा प्राप्त नहीं करवा पाई, ये इसका एक कारण है, ठीक है. अब वो बोलते हैं विच ऑफ द फॉलोइंग स्टेटमेंट्स कैन बी इन्फर्ड फ्रॉम द गिवन पैसेज. तो ऑप्शन नंबर ए, बैगर्स आर क्रेडिट बिकॉज ऑफ लैक ऑफ सोशल वेलफेयर स्कीम्स, यानी कि जो सोशल वेलफेयर स्कीम है उसके ना होने की वजह से हमारे पास बैगर्स क्रिएट होते हैं. और दूसरा है, बैगर्स आर लेजी पीपल हु बेग बिकॉज दे आर अनविलिंग टू वर्क. तो ये दूसरा है, यानी कि बैगर्स जो है वो काफ़ी लेजी होते हैं और वो काम नहीं करना चाहते, इसी वजह से वो बैगर है. तीसरा, बैगर हैज़ टू बैन बिकॉज इट्स एडवर्सली अफेक्ट द वेलफेयर ऑफ द स्टेट. बैगर्स को बैन कर देना चाहिए बिकॉज ये हमारी स्टेट की जो वेलफेयर है उसको अफेक्ट करता है. एंड बैगिंग इज एन ऑफेंस दैट हैज़ टू बी डेल्ट विद फर्मली, यानी कि बैगिंग एक अपराध है जिसको हमें फर्मली डील करना पड़ेगा. अब वो ये कहना चाहते हैं कि ये जो पूरा अबव जो सेंटेंस है वो इसमें से क्या इन्फर करता है, यानी क्या बताना चाहता है. अब ध्यान दो, पहले सेंटेंस के अंदर आपका जो ये है द अंडरलाइंग डिजीज इज अ फेलियर ऑफ द स्टेट टू प्रोटेक्ट सिटीजन्स हू फॉल टू द सिक्योरिटी नेट. तो ये बताना चाहता है कि ये स्टेट यानी गवर्नमेंट का फेलियर है कि वो उनको प्रॉपर वेलफेयर, सोशल वेलफेयर नहीं प्रोवाइड कर पाए. तो करेक्ट आंसर हियर इज ऑप्शन नंबर ए, दिस बैगर्स आर क्रेडिट बिकॉज ऑफ लैक ऑफ सोशल वेलफेयर, ठीक है. So now let us look at the second next question here. Question number 7. So question number 7 says, in the given diagram, teachers are represented in the triangle, researchers are in the circle, and administrators are in the rectangle. Now out of the total number of people, the percentage of administrators shall be in the range of, यानी कि जितने भी लोग हैं हमारे पास उसमें से administrators आपके कितने होंगे. तो यहाँ पर आप चेक करो total number of administrators कितने हैं, that is this 10 plus 20 plus 20, टोटल आपके पास 10 plus 20 plus 20 which is equal to टोटल आपके पास 50 एडमिनिस्ट्रेटर हैं. अब आपको ये जानना है कि टोटल आपके पास कितने लोग थे, कितने पीपल है, हाउ मेनी पीपल आर देयर. सो टोटल नंबर ऑफ पीपल कितने होंगे, टोटल नंबर ऑफ पीपल दे आर गोइंग टू बी 70 प्लस 10 प्लस 20 प्लस 20 प्लस 40, यानी कि 70 प्लस 10 प्लस 20 प्लस 20 प्लस 40. तो आपके पास टोटल नंबर ऑफ पीपल है विच इज इक्वल टू 160. अब वो जानना चाहते हैं इन सभी पीपल में से हाउ मेनी पीपल आर फ्रॉम द एडमिनिस्ट्रेटर डिपार्टमेंट. सो परसेंटेज ऑफ एडमिनिस्ट्रेटर्स आर एज फॉलोस, विच इज 50 डिवाइड बाई 160 मल्टीप्लाइड बाई 100, यानी कि जितने एडमिनिस्ट्रेटर्स हैं डिवाइड बाई जितने टोटल नंबर ऑफ पीपल है उसको 100 से मल्टीप्लाई कर दीजिए. तो इसका जो परसेंटेज आएगा, सो दैट विल बी 500 डिवाइड बाई 16, विच इज अप्रॉक्सीमेटली बिटवीन 31.25%. और कैसे ये किस रेंज के अंदर पड़ता है, ये 31 से 45 की रेंज में पड़ता है. सो करेक्ट आंसर हियर इज ऑप्शन नंबर डी, दैट इज 31 to 45. आई होप आपको समझ में आया होगा. इफ यू हैव एनी डाउट्स यू कैन ऑलवेज सेंड अ मैसेज इन द कमेंट बॉक्स. नाउ दिस इज अगेन अ वेरी इंटरेस्टिंग क्वेश्चन. दे वॉन्ट टू से थ्री ऑफ द फाइव फ्रेंड्स अलोकेटेड टू अ होस्टल पुट इन स्पेशल रिक्वेस्ट टू द वार्डन. यानी कि आपके पास तीन दोस्त हैं पांच में से, आप पांच दोस्त थे, पांच में से आपके तीन ऐसे फ्रेंड्स हैं
जिन्होंने वार्डन हॉस्टल में जो वार्डन होता है उसे एक स्पेशल रिक्वेस्ट की है, और स्पेशल रिक्वेस्ट क्या है कि हमें किस तरह के रूम अलोकेट करने चाहिए। जैसे एक्स बोलता है कि ड्यू टू पोलन एलर्जी आई वॉन्ट टू अवॉइड अ विंग नेक्स्ट टू द गार्डन, यानी कि एक्स बोलता है कि मुझे ऐसा कोई भी विंग यानी ऐसा कोई रूम मत दीजिए जो कि गार्डन के बिल्कुल साथ में हो। ठीक है, तो अब देखो यहाँ पर गार्डन यहाँ पर रिप्रेजेंट कर रहा है, हर एक केस में हमारे पास गार्डन यहाँ पर रिप्रेजेंट कर रहा है, यानी कि एक्स ये बोलना चाहता है कि मुझे गार्डन के पास बिल्कुल भी रूम ना दिया जाए। तो इसमें से कौन सा एटलीस्ट ऐसा लेआउट है जहाँ पर एक्स को गार्डन के पास रूम दिया गया, वो ये है। तो यानी कि हम ऑप्शन नंबर डी को यहाँ से करेक्टली रॉन्ग कर सकते हैं कि ऑप्शन नंबर डी एक्स की रिक्वेस्ट को फुलफिल नहीं कर रहा। अब वाई ये बोलता है आई वॉन्ट टू लिव एज फार एज पॉसिबल फ्रॉम द वॉशरूम एज आई एम वेरी सेंसिटिव टू स्मेल। तो वाई बोलता है कि जो भी आपके वॉशरूम्स है, जैसे कि आपके वॉशरूम है, तो मुझे वॉशरूम से जितनी दूरी पे हो सके मुझे रूम दीजिए, वॉशरूम के साथ मुझे रूम मत दीजिए, बिकॉज मेरे को स्मेल से बहुत सेंसिटिविटी है। तो ऑप्शन नंबर डी हम ऑलरेडी डिस्कार्ड कर चुके हैं। देखो ऑप्शन नंबर ए में वाई की जो डिस्टेंस है वॉशरूम से वो ये है विच इज़ वेरी फार, बी में भी सेम है आपके पास, और डब्ल्यू आर में ये है। तो आप चेक कर सकते हो कि जो सी ऑप्शन है उसमें वाई वॉशरूम के सबसे क्लोज है एज कम्पेयर टू ए एंड बी, तो हम ऑप्शन नंबर सी को भी डिस्कार्ड कर सकते हैं यहाँ पर। तो ऑप्शन नंबर सी भी आपका करेक्ट आंसर नहीं होगा। थर्ड आपके पास आता है द रिक्वेस्ट बाय जेड आई बिलीव इन वास्तु एंड सो वॉन्ट टू स्टे इन साउथ वेस्ट विंग। तो साउथ वेस्ट विंग कौन सा है कि ये साउथ है ये वेस्ट है, तो साउथ वेस्ट विंग यानी कि वो इस कहीं पर जो है वाई जेड यहाँ पर रहना चाहता है। तो अब यहाँ पर देखो आप ऑप्शन नंबर ए में जेड यहाँ पर नहीं आता है, साउथ वेस्ट विंग में नहीं आता है, तो ऑप्शन नंबर ए भी आपका डिस्कार्ड हो गया। तो जो तीनों कंडीशन है वो कहाँ पर सेटिस्फाई हो रही है, ऑप्शन नंबर बी के अंदर। क्यों? देखो आपको एक्स को गार्डन से डिस्टेंस यानी कि दूरी मिल गई, वाई को वॉशरूम से दूरी मिल गई, और जेड को साउथ वेस्ट विंग में रूम मिल गया। तो जो तीनों कंडीशन है आप यहाँ पर सेटिस्फाई हो रही है, देयरफॉर द करेक्ट आंसर इज ऑप्शन नंबर बी। नाउ लेट अस लुक एट द नेक्स्ट क्वेश्चन हियर। So here in the next question, this is again from the mathematics part, and they are saying, in a college there are three student clubs. एक कॉलेज में तीन स्टूडेंट क्लब है, 60 स्टूडेंट्स आर ओनली इन द ड्रामा क्लब। तो assuming ये आपका तीन क्लब है, ठीक है, so ये अगर ड्रामा क्लब को रिप्रेजेंट कर रहा है, तो यहाँ पर बोला कि हमारे पास तीन क्लब है, ड्रामा क्लब, डांस क्लब और मैथ्स क्लब। सो assuming ड्रामा क्लब है, ये डांस क्लब है और ये मैथ्स क्लब है। Now, what they want to say is कि 60 students are only in drama club, यानी कि 60 students सिर्फ drama club में है, यानी कि यहाँ से लेकर यहाँ तक ये जो total है आपका ये 60 students है, ये पूरा पर पूरा। तो assume इसको हम A से represent करते हैं, ठीक है, ये पूरा आपका 60 students है जो कि सिर्फ drama club के अंदर है। फिर वो बोलता है कि 80 students are only in dance club, यानी कि 80 ऐसे student है जो सिर्फ dance club में है। तो ये 80 है आपका जो कि ये पूरा रिप्रेजेंट कर रहा है, दिस इज 80 स्टूडेंट्स आपका जो है वो सिर्फ डांस क्लब के अंदर है। फिर बोलता है 30 स्टूडेंट्स आर ओनली इन मैथ्स क्लब, यानी कि सिर्फ मैथ्स क्लब के अंदर आपका 30 स्टूडेंट्स है। सो एज्यूम दिस इज 30 स्टूडेंट जो कि आपके सिर्फ मैथ्स क्लब के अंदर है, ये आपका मैथ्स क्लब के अंदर है 30 स्टूडेंट्स। अब दे आर सेइंग 40 स्टूडेंट्स आर इन बोथ ड्रामा एंड डांस क्लब, यानी कि ड्रामा और डांस क्लब का ये जो प्रॉपर ये जो आपका पास है ये जो वैल्यू यहाँ पर आपके पास है टोटल 40 students, and then they are saying 12 students are both in dance and maths club. तो 12 से ऐसे student हैं जो dance और maths club दोनों में है। तो यानी कि ये जो आपके पास value है पूरी यहाँ से लेकर यहाँ तक, इस पूरे के अंदर आपके पास जो number of students आएंगे they are 12. So this is 12 students जो कि dance और maths club दोनों के अंदर है। अब उसके बाद बोलता है कि 7 students are both in drama and maths club. तो drama और maths club ये जो पूरी value है यहाँ से लेकर यहाँ तक, इसमें आपके पास 7 स्टूडेंट्स हैं। और ये जो सबका कॉमन पार्ट है जिसमें सभी आते हैं, ये सबका कॉमन पार्ट है, दे आर सेइंग इसके अंदर सिर्फ 2 स्टूडेंट हैं जो कि सभी क्लब्स के अंदर है। तो अब वो ये बोलना चाहता है कि अगर टोटल आपके 75 स्टूडेंट्स थे तो देन द टोटल नंबर ऑफ स्टूडेंट्स इन द कॉलेज आ, तो पूरे कॉलेज के अंदर टोटल कितने स्टूडेंट्स होंगे। तो इस डायग्राम को एक बार फिर से और थोड़ा अच्छे से हम लोग बना लेते हैं। अब हमें पता है कि ये आपके हो गए 60 ड्रामा के अंदर, 30 मैथ्स के अंदर और 80 डांस के अंदर। अब मुझे चाहिए इसकी वैल्यू, ये जो है आपके पास इसकी वैल्यू कितनी है। तो हमें पता है कि टोटल जो था ये 40 था, 40 में से 2 माइनस कर दिए तो आपका बन जाएगा टोटल 38। सेकंड हमारे पास हमें चाहिए इसकी वैल्यू, तो ये यहां से लेकर यहां तक इसकी वैल्यू कितनी होगी। तो हमें ये पता था कि ये टोटल हमारे पास है 7 में से 2 माइनस कर दो तो आपके पास बचेगा 5। और अब हमें तीसरा चाहिए यहां पर ये वाली वैल्यू कि ये कितने हैं।
तो ये कितना था आपके पास टोटल, टोटल आपके पास था 12, तो 12 में से आप ये दो माइनस कर दीजिए, दो कौन से जो सभी के अंदर बिलोंग करते हैं, तो ये हो गया आपके पास 10। और ऐसे कितने स्टूडेंट्स हैं जो सभी के अंदर बिलोंग करते हैं, तो सभी के अंदर बिलोंग करते हैं वो ये है विच इज़ 2। तो अब अगर मैं आपसे पूछूँ कि टोटल कितने स्टूडेंट्स थे, तो टोटल कितने स्टूडेंट्स हैं, तो कितने हो गए आपके पास 60 प्लस 80 प्लस 30 प्लस 38 प्लस 5 प्लस 2 प्लस 10। तो सबको अगर आप ऐड करोगे तो आपके पास आएगा 225। तो उसने बोला कि जो क्लब्स के अंदर आपके पास 225 स्टूडेंट्स हैं, नाउ दे आर आस्किंग कि ये जो 225 हैं ये सभी स्टूडेंट्स का 25% है, यानी कि आपके 75% स्टूडेंट्स ऐसे हैं जो इसमें से किसी क्लब में नहीं है। तो 100 में से आपके 75% स्टूडेंट्स जो किसी क्लब में नहीं है, तो सिर्फ 25% ऐसे स्टूडेंट्स हैं जो कि क्लब्स के अंदर हैं, और ये जो 25% है कितने आपके 225। तो रफली आपका कितना हो गया कि अगर आपके पास टोटल नंबर ऑफ स्टूडेंट्स, टोटल नंबर ऑफ स्टूडेंट्स अगर आपके पास x है, तो इसका जो 25% है x का वो आपका होगा 225। तो इतने बच्चे आपके पास क्लब्स के अंदर हैं। तो यहाँ से टोटल नंबर स्टूडेंट्स कितना आएगा, x इज इक्वल टू 900। आप इसको कैलकुलेट कर सकते हैं, तो वैल्यू आएगी 900। करेक्ट आंसर इज ऑप्शन नंबर सी। आई होप दैट यू अंडरस्टूड दिस क्वेश्चन प्रीटी वेल। So, let us look at the last aptitude question here. They are saying, the police arrest four criminals, PQRST, PQRS. तो आपके पास ये चार criminals हैं जिनको पुलिस ने अरेस्ट किया, और criminals जो हैं वो एक दूसरे को जानते हैं। उन्होंने following statements बनाई, they made the following statement. P says, Q committed the crime. तो P ने बोला कि Q ने crime किया है, Q ने crime किया है, ठीक है। अब Q बोलता है कि S ने क्राइम किया है, S ने क्राइम किया है, ओके okay? और R बोलता है कि मैंने क्राइम नहीं किया, I have not committed the crime, ठीक है। और S बोलता है what Q said about me was false, S बोलता है कि Q ने जो मेरे बारे में बोला है वो गलत है। अब वो ये बोलना चाहते हैं कि इसमें से एक स्टेटमेंट जो है वो ट्रू है, बाकी सभी स्टेटमेंट फॉल्स हैं, तो इसमें से ट्रू वाली स्टेटमेंट, अदर इसमें बोलता है कि ओनली वन ऑफ द अरेस्ट ऑफ द फोर कमिटेड, ओनली वन ऑफ द स्टेटमेंट्स मेड अबव इज ट्रू, इसमें से सिर्फ एक ही ऐसी स्टेटमेंट है जो ट्रू है और बाकी फॉल्स है, तो इसमें से ट्रू स्टेटमेंट कौन सी है। अब देखो, पी ने बोला क्यू ने किया, क्यू ने बोला एस ने किया, और एस ने बोला कि क्यू जो मेरे बारे में कहना चाहता है वो गलत है, ठीक है। तो ये सभी, ये तीनों जो स्टेटमेंट है एक दूसरे को कॉन्ट्राडिक्ट कर रही है, ठीक है। तो बिकॉज अब यहाँ पर चेक करो कि आर के बारे में कोई भी बात नहीं कर रहा है, आर ऐसी स्टेटमेंट है जिसके बारे में कोई भी बात नहीं कर रहा है, और बाकी जो तीनों स्टेटमेंट है वो एक दूसरे को कॉन्ट्राडिक्ट कर रही है। अब उसने बोला इसमें से एक ही स्टेटमेंट ट्रू है, अब बिकॉज आर के बारे में कोई भी बात नहीं कर रहा है, सो यानी कि इसका मतलब है कि आर ऐसा है जो सही बोल रहा होगा, सो करेक्ट आंसर इज आर। सो इसका करेक्ट आंसर है सी, कि आर ने जो बोला है वो सही है, क्योंकि इसको कोई कॉन्ट्राडिक्ट नहीं कर रहा, बाकी सभी स्टेटमेंट्स को सभी लोग कॉन्ट्राडिक्ट कर रहे हैं। आई होप आपको समझ में आया होगा, और आपने, आपके सॉल्यूशंस काफ़ी यूजफुल लगे होंगे। तो अगर आपको सॉल्यूशंस यूजफुल लगे, प्लीज़ सब्सक्राइब टू द चैनल। इफ़ वॉन्ट टू बाय आवर कोर्सेज, यू कैन कॉल ऑन द कॉन्टैक्ट नंबर दैट इज गिवन बिलो। और मैं इसका सेकेंड पार्ट जल्दी ही अपलोड करने वाला हूँ, विच इज़ अबाउट द सॉल्यूशन ऑफ द टेक्निकल सेक्शन। तो सबसे पहले मैं एक मार्क्स के टेक्निकल क्वेश्चन को सॉल्व करूँगा, उसके बाद मैं दो नंबर के टेक्निकल क्वेश्चन को सॉल्व करूँगा, ठीक है। इफ़ वॉन्ट टू एनरोल फॉर आवर कोर्सेज, जो कि हमारे पास लाइव क्लासेस हैं, या फिर आप रिकॉर्डेड सेशंस के लिए एनरोल करना चाहते हैं, प्लीज़ कॉल अस ऑन द नंबर्स दैट इज़ गिवन इन दिस वीडियो, और इन द कमेंट बॉक्स ऑल्सो आपको वहाँ पर इसका हमारा कॉन्टैक्ट नंबर्स मिल जाएगा। विजिट आवर वेबसाइट, एंड आई होप दैट यू लाइक द सॉल्यूशंस। नाउ लेट अस मूव ऑन टू द नेक्स्ट वीडियो। थैंक यू सो मच फॉर वॉचिंग दिस वीडियो।